खुशामदीद कहता हूँ अपने यूट्यूब चैनल पर तमाम दोस्तों को। आज बहुत दिनों के बाद आप दोस्तों के लिए क्षतिदास की वीडियो लेके आया हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी एक छोटी सी गुजारिश है, अगर आप हमारे चैनल पर न्यू है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दे। फ्रंट वाले टायर अपने देख लिए हैं, ये ब्लॉक वगैरह आपको नज़र आ रहा है, चेसी के खुड्डे वगैरह नज़र आ रहे हैं। बैटरी न्यू है, सेल्फ स्टार्ट ट्रैक्टर है, इंजन गेयर इसका बिल्कुल बेआवाज़ है। टायर चारों न्यू है सर्विस के, कहीं से कोई दागी वगैरह ट्रैक्टर नहीं है। बॉडी वॉश वगैरह हर किस्म का काम उसका हुआ है। ये दूसरी साइड से आपको ब्लॉक वगैरह नज़र आ रहा है, ब्लॉक अंदर बाहर से साफ़ होगा, दागी कहीं से नहीं होगा। ये टायरों की कंडीशन भी आपको नज़र आ रही है, बिल्कुल 0 मीटर टायर हैं, सर्विस के 13/6/28 के टायर हैं। अगर लोकेशन की बात करें तो लोकेशन इसकी चनियोट है, डिमांड इसकी है ये 12 लाख, बाकी मौके पर कमी पेशी की जाएगी। मालिक हज़रात का नंबर डिस्क्रिप्शन में मौजूद है।